हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मेडिसिन वर्ल्ड चैनल। दोस्तों, मैं आज लेकर हूँ लिंकोटॉस डीएक्स सिरप के बारे में। ये जो सिरप कौन कौन बीमारी में यूज किया जाता है इसके बारे में पूरे जानकारी दूंगा। इसके साथ साथ इसका जो नुकसान और इसका मात्रा के बारे में भी पूरे जानकारी दूंगा। वीडियो का अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। बात करते हैं दोस्तों इसका कंपनी के बारे में। इसको जो प्रोडक्शन करती है मैक्लोडस कंपनी इसका प्रोडक्शन करती है, जो कि इंडिया की एक बेहतरीन फार्मास्यूटिकल कंपनी है। कंपोजिशन की बात करें, डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोक्लोराइड, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफिनामिन और फिलिनोफिनाइन इसमें जो ऐड की गई है। बात करते हैं दोस्तों इसका कंपोजिशन के लाभ के बारे में, कौन कौन स्थिति में इसे यूज किया जाता है। जैसे कि दोस्तों आपको आम सर्दी की समस्या हो, फ्लू या अन्य स्थिति के कारण खांसी की समस्या हो तो स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको सामान्य जुकाम की समस्या हो, सूखी खांसी की समस्या हो तो स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जैसे कि एलर्जी की समस्या जैसे छींकने या खुजली की जैसी समस्या हो रही हो तो स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों छोटे बच्चे में भी ये जो सिरप यूज किया जाता है। अगर आपका बच्चा 2 साल से ऊपर है, अगर इसको सर्दी जुकाम खांसी की समस्या हो रही हो, इसके अलावा आँख में लालीपन जैसे कि सूखी खांसी, नाक बहने, छींकने की समस्या हो रही हो तो स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। पर दोस्तों इसे यूज करने से पहले अपने जरूर पीडियाट्रिक डॉक्टर से कंसल्ट करके ये जो सिरप का आप बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इसका डोजेस के बारे में। जैसे कि 2 साल से ऊपर बच्चे को, यानी कि आपका बच्चा 2 साल से 6 साल के बीच में है, तो बच्चे को हाफ चम्मच करके सुबह शाम खाने के बाद ये जो सिरप को दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका बच्चा 6 साल से 12 साल के बीच में है तो 5 ml करके दिन में 2 बार दे सकते हैं। अगर 12 साल से एज होने पे 10 ml करके दिन भर 2 बार दे सकते हैं। दोस्तों याद रखें, किसी भी मेडिसिन देने से पहले अपने जरूर डॉक्टर से कंसल्ट करके अपने बच्चे को आप मेडिसिन दे सकते हैं, क्योंकि जो बच्चे होते हैं बहुत नाजुक होते हैं। तो मेरे सलाह से अपने ज़रूर डॉक्टर को कंसल्ट करके कोई भी मेडिसिन आप बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें, जैसे कि बच्चे में जी मिचलाने की समस्या आपको देखने को मिलती है, उल्टी की भी समस्या आपको कभी कभी इसका जो देखने को मिलती है, जैसे कि वॉमिटिंग मैंने बताया, डायरिया की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। पर दोस्तों ये जो 99% चांस कम होती है होने में। दोस्तों ये थी लिंकोटॉस डीएक्स सिरप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर बात करें इसका जो फॉर्म के बारे में, जैसे कि यहाँ पर कंपनी ने शुगर फ्री दी गई है, तो आप अपने डायबिटीज़ पेशेंट को इसे आप आराम से दे सकते हैं। अगर प्राइस की बात करें, 103 रुपये इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि आपको किसी भी मेडिसिन स्टोर से आसानी से मिल सकती है। क्वांटिटी की बात करें तो 100 ml यहाँ पर कंपनी ने दी है। दोस्तों ये थी कुछ लिंकोटॉस डीएक्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें और जो मेरा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरा जो नोटिफिकेशन आपको मिल सके।